हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल। आज के इस वीडियो में देखते हैं एक बेहतरीन गेमिंग पीसी बिल्ड विद AMD CPU। मदरबोर्ड है दोस्तों आसूस का ROG B650E जो कि AMD के CPUs को सपोर्ट करता है और लेटेस्ट AMD के 7000 सीरीज़ को भी सपोर्ट करता है। साथ ही इसमें फ्यूचर अपग्रेड के ऑप्शन भी मिल जाते हैं। CPU की बात करें तो AMD Ryzen 7 7800X 3D CPU है। 8 कोर 16 हिट के साथ आता है। साथ ही जो इसकी मैक्स बूस्ट फ्रीक्वेंसी है वो 5.6 गीगाहर्ट्ज़ की है, तो काफ़ी अच्छा CPU यहाँ पर मिलता है। स्टोरेज की बात करें तो NVMe SSD यूज़ की जा रही है प्रेडिएटर की। और इसमें जो बात करें मदरबोर्ड में तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे ऑप्शन मिल जाते हैं दोस्तों। PCIe Express 5.0 के स्लॉट भी मिल जाते हैं 2 और साथ ही PCIe 4.0 भी आपको मिल जाती है, तो काफ़ी ज़्यादा इसमें अपग्रेड ऑप्शन भी मिल जाते हैं और फ्यूचर अपग्रेड के लिए काफ़ी अच्छा यहाँ पर मदरबोर्ड है। तो इसमें 2 TB की SSD यूज की जा रही है और साथ ही यहाँ पर जो हम ग्राफिक कार्ड लगाएंगे वो भी 4090 लगाएंगे। DDR5 की रैम सपोर्ट करता है दोस्तों ये, और प्रेडिएटर की 2 स्टिक यूज की गई हैं 6400 मेगाहर्ट्ज़ की। और बात करते हैं इसमें वाईफाई की, तो दोस्तों वाईफाई 6E आपको इसमें मिल जाता है। कूलिंग के लिए जो कूलर है दोस्तों वो आसूस का ही यूज किया जा रहा है, काफ़ी अच्छा यहाँ पर कूलिंग सिस्टम भी लगाया जा रहा है। ओवरऑल ये जो पीसी बिल्ड किया जा रहा है एक प्रीमियम सेगमेंट का पीसी आप इसे बोल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों गेमिंग के लिए, गेम डेवलपिंग के लिए भी काम आएगा और इसमें ऑलमोस्ट सारे ही आपके गेम और जो सॉफ्टवेयर हैं वो चलने वाले हैं। तो 8GB लाइट के साथ आपको ये फैंस भी मिल जाते हैं। जो पावर सप्लाई है दोस्तों वो आसूस ROG Strix 1000 वॉट की पावर सप्लाई यूज की जा रही है। ब्लैक कलर में काफ़ी अच्छा लग रहा है दोस्तों ये कैबिनेट। और ये है दोस्तों 24GB का 4090 ग्राफिक कार्ड, आसूस का ही है RTX 4090 24GB के साथ में ब्लैक कलर में ऑसम लग रहा है। कूलिंग के लिए आपको इसमें 3 फैन दिए गए हैं जो कि बेहतरीन लग रहे हैं। तो इस तरह से जो पीसी है दोस्तों काफ़ी प्रीमियम बिल्ड के साथ ये बन रहा है। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसका ओवरऑल प्राइस और इन सभी कंटेंट्स का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप इन्हें वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो लुक लाइक काफ़ी अच्छा लग रहा है, बहुत बेहतरीन लग रहा है और एक पावरफुल गेमिंग रिग ये बन गया है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आगे भी आपके लिए ऐसे ही वीडियोज आते रहेंगे।